So hello guys, welcome back to new video. We are going to do live. कल सुबह आएंगे हम लोग, लाइव करेंगे कल सुबह। हम लोग कल सुबह लाइव करेंगे, आप आइएगा। और मैं आपको अपना डॉग दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये हमारे डॉग्स है। देखिए आज आज ये लोग मुझे काट भी लिए हैं और मुझे सुई लेने जाना है। तो ये एक चाइनीज जैसा लग रही है। देखिए, अब मैं बाहर जाऊंगा, ये लोग कूदेंगे मेरे ऊपर। ये ठंडा नहीं करेंगे सबको। अब देखिए, ये देखिए, तो ये कूदेंगे।